बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेहत चैनल में एक बार खुश आमदीद। नाज़रीन, जब भी मौसम चेंज होता है, ख्वाह वो गर्मी से सर्दी हो या सर्दी से गर्मी, क्योंकि एक टेम्परेचर में जब आप रह रहे होते हैं तो आपको जब दूसरे टेम्परेचर में जाना होता है तो आपके जिस्म को, आपकी बॉडी को काफ़ी अजीब सा फील होता है, और उस अजीब से फील होने के दौरान ही कोई ना कोई ऐसी बीमारी आपके जिस्म में दाखिल हो जाती है जो कि आपको बाद में नुकसान देती है। तो अगर आप उस बीमारी पे फ़ौरन काबू पा लें तो आपको वो बीमारी बढ़ने से आप बचा सकते हैं और उस बीमारी को आप कवर कर सकते हैं। तो नाज़रीन, इसी तरह ये होता है कि जब गर्मी से सर्दी आती है, जिस तरह आजकल मौसम चेंज हो रहा है, और इस तरह गर्मी से जब सर्दी आती है तो काफ़ी ऐसे खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, काफ़ी ऐसी चीज़ें जो है वो आम तौर पर इंसानों को हो जाती हैं। तो उसके लिए आज मैं आपको एक छोटा सा टोटका बताऊंगा। अगर आपको खांसी हो जाती है, खुदा न खास्ता, कि आपको जिस तरह ये मौसम में कोई तब्दीली की वजह से खांसी हो जाती है, तो खांसी कुछ लोगों की जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। रात दिन वो खांसते रहते हैं, कईयों के बच्चे जो हैं वो खांसते रहते हैं, लेकिन वो खांसी ख़त्म नहीं हो रही। तो या आज मैं आपको जो टोटका बता रहा हूँ, इंशाल्लाह ये भी इस्तेमाल करके देख लें, इंशाल्लाह आपकी खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। मैं उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। आपने बस करना है कि अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है, तकरीबन 25 ग्राम का आपने अदरक का टुकड़ा लेना है, एक छोटा सा, ठीक है। उसको आपने ये करना है कि उसको आपने छील लेना है। ऊपर से छीलने के बाद उसके छोटे छोटे 2-3 टुकड़े कर लेने हैं। टुकड़े करने के बाद आपने 1 गिलास पानी लेना है। 1 गिलास पानी को आपने चूल्हे पे रख देना है और उसमें आपने ये अदरक के टुकड़े जो आपने किए हैं वो उसमें डाल देने हैं। डालने के बाद ये करना है कि आपने उस पानी को थोड़ी देर, तकरीबन 5 से 10 मिनट तक, आपने जब तक उसको उबाला नहीं आता तब तक आपने उसको चूल्हे पे रहने देना है। जब तक वो उबल जाए और वो तकरीबन थोड़ा रह जाए, 1 कप या आधा कप रह जाए, तो उसको आपने चूल्हे से उतार लेना है। उतारने के बाद ये करना है कि उसमें से अदरक के टुकड़ों को निकाल देना है, या उस पानी को आप इस तरह करें कि किसी पोनी वगैरह की मदद से आप उसको पुन लें, उसको छान लें, ठीक है। छानने के बाद आपने ये करना है कि उस पानी को किसी कप वगैरह में डाल लेना है और उसको यानी कि ठंडा होने देना है। जब वो नीम गर्म रह जाए, बिल्कुल ठंडा नहीं होने देना, जब तो थोड़ा थोड़ा सा गर्म रह जाए, जिस तरह हम चाय पीते हैं उतना गर्म रह जाए, तो उसमें आपने ये करना है 1 या 1.5 चम्मच उसमें शहद मिला लेना है। शर्त यह है कि शहद जो है वो खालिस होना चाहिए। खालिस शहद आपने उसमें 1 या 1.5 चम्मच मिला देना है। मिलाने के बाद आप पी लें, या आप अपने बच्चों को अगर खांसी है उसको पिला दें। इंशाल्लाह 100% देसी फार्मूला है, और ये उम्मीद करता हूँ मैं कि इससे आपकी खांसी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। एक दफ़ा पीने से शायद ख़त्म हो जाए, लेकिन आपको 2 से 3 दफ़ा तो ज़रूर पीना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी मेडिसिन जो है वो एक दफ़ा लेने से बीमारी ख़त्म नहीं करती, बल्कि आपको 1-2 दफ़ा लेनी पड़ती है, फिर उसके बाद ख़त्म बीमारी होती है। तो आपने इसी तरह इसको 1-2 दफ़ा, एक दफ़ा सुबह, एक दफ़ा शाम, एक दफ़ा फिर अगली सुबह, इस तरह आपने 1-2 दफ़ा इस्तेमाल करके देखें। इंशाल्लाह आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। और अगर आप कहते हैं कि हम इतना बड़ा जो ये सारा जो प्रोसेस है इसमें से नहीं गुजरना चाहते, ये सारा नहीं बनाना चाहते टोटका, हम कोई ऐसी चीज़ बताएं कि जो हम फ़ौरन इस्तेमाल करें और फ़ौरन हमारी खांसी ख़त्म हो जाए। उसके लिए भी मेरे पास 3 अदद एक सिरप है। 3 अदद सिरप मैं आपको बता रहा हूँ, वो आप नोट कर लें। आपको सबसे पहले नंबर 1 पे है रेल्टस कफ। रेल्टस कफ ये मेडिक्स कंपनी, फार्माटिक कंपनी का है। ये सिरप है, बहुत ही अच्छा सिरप है। ये तकरीबन आपको 50 से 80 रुपए के रेंज में, यानी कि 100 तक आपको ये मिल जाएगा सिरप। ये भी बहुत अच्छा है, ये भी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा साबित हुआ है। उसके बाद एक्टिफाइड डीएम है, ये जीएसके की कंपनी का है। ये आप सिरप ले सकते हैं और ये भी आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। ये भी आप अगर इस्तेमाल करें तो इससे भी आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। और तीसरे नंबर पे जो सबसे अच्छा सिरप है मेरे ख्याल में, मेरे नज़रिए में, अगर आपको खांसी अगर आपकी नहीं ख़त्म हो रही, और ये सिरप देसी सिरप है, देसी यानी कि हर्बल जो मेडिसिन होती हैं उसमें आता है ये चीज़, नेचुरल एक ये जड़ी बूटियों से तैयार करदा सिरप है। ये है, इसका नाम है ओलकफ प्लस, गैड्स कंपनी का ये सिरप है। ये आप बाजार से लें, आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। ये आप
रोज़ाना आपने सुबह व शाम एक एक चम्मच इसका इस्तेमाल करें, और अगर बच्चा है तो बच्चे को आधा चम्मच दें, तो इस तरह इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल करने से भी आपकी खांसी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो नाजरीन, ये शॉर्ट जो तरीका है वो ये है। अगर आप ये नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप दूसरा इस्तेमाल कर लें, और अगर आप ये इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो दूसरा तरीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी इसके लिए मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को लाइक करें, और इस वीडियो को जितना हो सके लोगों तक शेयर करें। और अगर आपने हमारे चैनल से को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।